रात के ठीक 3:30 थे। पूरा गांव गहरी नींद में डूबा हुआ था। न कुत्तों के भौंकने की आवाज, न पत्तों की सरसराहट। सन्नाटा इतना गाढ़ा था कि अपनी सांस भी किसी और की लग रही थी। उस सन्नाटे में एक आदमी जाग रहा था। उसका नाम था हरिया। हरिया खेत में खड़ा था, नहर से पानी मोड़ रहा था। उसके पैरों के नीचे गीली मिट्टी छप छप करती जा रही थी। हवा ठंडी थी, लेकिन उसके माथे से पसीना टपक रहा था, क्योंकि उसे लग रहा था कोई उसे देख रहा है। हरिया ने धीरे धीरे सिर उठाया। खेत के बिल्कुल बीचों बीच एक पुतला खड़ा था, पुराना, झुका हुआ, फटी हुई कमीज पहने। हरिया ने राहत की सांस ली। पुतला ही तो है, वो खुद से बुदबुदाया। वो फिर से पानी की तरफ झुका ही था कि टक, जैसे कुछ गीली मिट्टी पर गिरा हो। हरिया चौंका। उसने दोबारा पुतले की तरफ देखा। इस बार पुतले की एक उंगली हिल रही थी। हरिया हंस पड़ा। अंधेरा है, दिमाग खेल कर रहा है। वो आगे बढ़ा, एक कदम, फिर दूसरा, और तभी अचानक पुतले का सिर झटके से ऐसी चीख जैसे किसी ने कब्र के अंदर से चिल्लाया हो। हरिया की चीख उसके गले में ही अटक गई। उसके पैर कीचड़ में धंस चुके थे। वो हिल नहीं पा रहा था। कांपते हाथों से उसने टॉर्च जलाई। रोशनी पड़ते ही उसकी रूह जम गई। वो पुतला नहीं था, वो था एक सड़ा हुआ इंसानी शरीर। गर्दन टेढ़ी होकर लटक रही थी, आंखें बाहर उभरी हुई, पेट फटा हुआ जिसमें मिट्टी और कीड़े भरे थे, और बदबू ऐसी कि सांस लेना मुश्किल हो जाए। वो चीज धीरे धीरे हरिया की तरफ बढ़ने लगी। उसके कदमों के साथ मांस लटक रहा था। गीली, टूटी हुई आवाज आई, इतनी रात को अकेला क्यों है? हरिया रोने लगा। मुझे छोड़ दे, मैं कुछ नहीं जानता। लेकिन वो चीज और पास आ गई, इतनी पास कि हरिया को उसकी सड़ांध अपनी सांसों में भरती महसूस हुई। वो झुकी, उसका मुंह धीरे धीरे कान तक फट गया। सिर्फ काला अंधेरा, और उसी अंधेरे से आवाज निकली, मेरा सर खो गया है। वो हरिया के कान के बिल्कुल पास आई और फुसफुसाई, तू दे देगा ना? अचानक उसने हरिया का सिर दोनों हाथों से पकड़ लिया। एक भयानक चीख गूंजी, हड्डी टूटने की आवाज आई, और फिर सब कुछ शांत हो गया। सुबह जब गांव वाले खेत पहुंचे तो नहर का पानी भरा हुआ था। बीच खेत में एक लाश पड़ी थी। न धड़ था, न हाथ, न पैर, सिर्फ हरिया का कटा हुआ सिर। और ठीक उसके पीछे खेत में फिर से वही पुतला खड़ा था। अब उसने हरिया की कमीज पहन रखी थी, और उसका सिर ठीक से उसके कंधों पर टका हुआ था।